بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم اسٹوڈنٹس، کیا حال ہے؟ امید ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. ناؤ ٹوڈے وی آر گوئنگ ٹو اسٹارٹ فسٹ کیمسٹری نیومیریکلس پارٹ ٹو. جو ہم نے لاسٹ ٹاپک ہم نے کل اینڈ کیے تھے وہ کہاں تک تھے؟ وہ پانچ نیومیریکلس ہم نے وہ لوگوں نے کیے تھے. اب انشاءاللہ آگے کنٹینیو کریں گے ہم اس میں نیومیریکلس. تو اب آپ لوگوں نے ہوپ کرتے ہیں کہ لاسٹ ویڈیوز میں پانچ نیومیریکلس جو کروائے گئے تھے لاسٹ ٹائم دیکھ لیے. اب انشاءاللہ یہ پانچ چھ نیومیریکل جو بھی ہوں گے اور ڈیلی بیسس کے اوپر ہم ریگولرلی اس کو سالو کرتے رہیں گے. تو اسٹارٹ کرتے ہیں کوشچن نمبر سکس سے، سوری کوشچن نمبر فائیو. اب یہ کوشچن نمبر فائیو، یہ کوشچن لکھا ہوا ہے یہاں پر، اے سسٹم ایبزارب 200 جول آف ہیٹ فرام دا سراؤنڈنگ اینڈ دس 120 جول آف ورک آن دا سراؤنڈنگ بائی ایکسپینشن، فائنڈ دا انٹرنل انرجی یا چینج آف دا سسٹم. اب سمپل یہ چیپٹر نمبر فائیو کا نیومیریکل ہے، ٹھیک ہے. اب اس میں یقیناً ہم لوگوں کو ڈیٹا اور گیون لکھنا پڑے گا. تو انیشیلی ہم لوگ ڈیٹا لکھتے ہیں. ڈیٹا میں گیون کیا ہے یہاں پر؟ اماؤنٹ آف ہیٹ سپلائیڈ ٹو سسٹم، یعنی کہ ایبزارب ہو رہی ہے انرجی. جب بھی انرجی ایبزارب ہوگی جو کیو ہوگا ہمیشہ کیا ہوگا؟ پازیٹیو. تو یہاں پر ایبزارب کا ورڈ استعمال کیا گیا ہیٹ کے لیے، تو کیو کیا ہوگا؟ پلس 200 جول. اب سیکنڈ لکھا ہوا ہے ورک ڈن. ورک ڈن کتنا ہے؟ 120. اب یہاں پر سسٹم جب ورک کرتا ہے، سسٹم ڈز ورک بائی سسٹم، پازیٹیو ہوتا ہے، ایکسپینشن ہوتا ہے ڈبلیو پازیٹیو. تو یہاں پر ڈبلیو بھی کیا آ گیا ہمارے پاس؟ پازیٹیو 120، ٹھیک ہے. اور اگر یہاں پر ایکسپینشن کی جگہ کانٹریکشن پروڈیوس ہوتی تو ہم ڈبلیو کیا لکھتے ہیں؟ نگیٹیو. اب سمپل ورڈ میں یہاں پر ہمیں ریکوائرڈ میں کیا ہے؟ ڈیلٹا ای، چینج ان انٹرنل انرجی فار دا پروسیس. اب یہاں پر ہمارے پاس ایک سمپل سا فارمولا ہے سولوشن کے اندر، اماؤنٹ آف ہیٹ سپلائی ٹو سسٹم کیو ول بی ایکولس ٹو چینج انٹرنل انرجی آف سسٹم پلس ورک ڈن اگینسٹ پسٹن. ہمیں کیلکولیٹ کیا کرنا ہے؟ ہمیں سمپل کیلکولیٹ کرنا ہے ڈیلٹا ای. ڈبلیو یہاں پر پازیٹیو ہے، وہاں پر آ گیا کیا ہوگا؟ نیگیٹو، مائنس ہو جائے گا. اٹ مینس دیٹ ایکویشن بیکمس ڈیلٹا ای ریورس ٹو کیو مائنس ڈبلیو. اب کیو پازیٹیو ہے، ڈبلیو بھی پازیٹیو ہے، دونوں کی ویلیو پٹ ڈاؤن کر دیں گے. اب 200 پازیٹیو، اسی طرح 120 بھی پازیٹیو، لیکن یہ مائنس سائن کس کا؟ یہ ایکویشن کا، مائنس پلس مائنس. تو سمپل ورڈ میں یہاں پر کیا آ گیا؟ پلس 200، یہ پلس مائنس مائنس 120. 200 پازیٹیو ہے، 120 کا نگیٹیو. یقیناً آنسر کیا آئے گا؟ پازیٹیو. اور کتنا؟ 80. تو ڈیلٹا ای فار دا پروسیس یا چینج ان انٹرنل انرجی فار دا پروسیس ول بی پلس 80 جول. اس کا مطلب سسٹم کی انٹرنل انرجی کیا ہو رہی ہے یہاں پر؟ انکریز. تو سسٹم کی انٹرنل انرجی انکریز ہو رہی ہے یہاں پر. تو ہم نے ایک نیومیریکل کر لیا. اب چلتے ہیں کوشچن نمبر سکس کی طرف. کوشچن نمبر سکس، 1.2 گرامس آف ایسیٹک ایسڈ CH3COOH از ڈیزالوڈ ان واٹر ٹو میک 200 cm³ آف دا سولوشن، فائنڈ دا کنسنٹریشن آف دا سولوشن، مطلب مولیرٹی. دیکھیں سمپل، یہ چیپٹر نمبر سیون سولوشن اینڈ الیکٹرولائٹ کا کوشچن ہے. یہاں پر ہمیں ماس آف ایسیٹک ایسڈ گیون ہے، کتنا ہے گیون میں؟ 1.2 گرام. ڈیزالو کیا جا رہا ہے سالوینٹ کے اندر، یونیورسل سالوینٹ دیٹ از واٹر. کتنا سولوشن بنانے کے لیے؟ 200 cm³. 200 cm³ اور ml ایکول ہوتے ہیں آپس میں. ہمیں کنسنٹریشن کیلکولیٹ کرنی. اب دیکھیں، ضروری نہیں کہ آگے مولیرٹی لکھا ہوا، مولیرٹی اور مولیلٹی کا ڈفرینس معلوم ہونا چاہیے آپ کو. اگر سالوینٹ کا والیوم گیون ہے، مطلب cm³, ml, dm³, لیٹر، ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب کنسنٹریشن کی یونٹ ہمیں کیا نکالنی ہے؟ مولیرٹی. لیکن اب کنسنٹریشن اگر معلوم کرنی ہے، دیٹ از مولیلٹی، اس کے لیے کیا ہوگا؟ تو وہاں پر سالوینٹ کا والیوم نہیں بلکہ ماس گیون ہوگا، مے بی گرام، مے بی کے جی. یہاں پر کنسنٹریشن فائنڈ کرنی ہے، کنسنٹریشن کیا ہوگی؟ مولیرٹی. تو جس مولیرٹی نکالنی ہے سولوشن میں، ایک سمپل فارمولا ہے مولیرٹی کا، مولیرٹی ول بی ایکولس ٹو ماس آف سبسٹنس ان گرام ڈیوائڈیڈ بائی ایٹامک ماس، مولیکولر ماس، فارمولا ماس، ملٹیپلائی بائی 1000 ڈیوائڈیڈ بائی والیوم ان cm³. اچھا، ایک بات یاد ہونی چاہیے یہاں پر، اگر والیوم cm³ یا ml میں ہوگا تو ہم یہاں پہ ملٹیپلائی کروائیں گے 1000 سے. اگر dm³ یا لیٹر میں ہوگا تو کوئی بھی ضرورت نہیں ہے 1000 سے ملٹیپلائی کروانے کی. جسٹ ہمیں ماس گیون ہے، ماس 1.2 گرام، 1000 کانسٹنٹ ویلیو، والیوم 200 cm³. یہاں پر ہمیں نکالنا ہے پہلے مولیکولر ماس آف ایسیٹک ایسڈ. مولیکولر ماس نکالنے کے لیے کاربن 12، ہائیڈروجن 1، آکسیجن 16، ان سب کے اٹامک ماسز فائنل پیپر میں گیون ہوں گے. جسٹ مولیکولر ماس نکالنے کے لیے ہم نے ان سب کے ماسز کو 12 کاربن کا ماس ملٹیپلائی بائی 1 ایٹم، پلس ہائیڈروجن کا ماس 1 ملٹیپلائی بائی 3 ایٹم،
इसी तरीके से तमाम एलिमेंट्स के मासेस को उनके एटम से मल्टीप्लाई करने के बाद ऐड कर देंगे एंड द मॉलिक्यूलर मास ऑफ एसिडिक एसिड बिकम 60 AMU, एटॉमिक मास यूनिट। अब सिंपल, हमारे पास सिर्फ एक चीज़ की कमी थी, मॉलिक्यूलर मास। हमने यहाँ पर मास रखेंगे, अब देखें न्यूमेरिकल वैल्यू को सन पुट करेंगे। मास विल बी 1.2 ग्राम ऊपर रख दिया, डिवाइडेड बाय मॉलिक्यूलर मास 60, 1000 से मल्टीप्लाई करवा दिया कॉन्स्टेंट वैल्यू, और वॉल्यूम कितना है 200। जब इन तमाम वैल्यू को मल्टीप्लाई डिवाइड करवाने के बाद हम सॉल्व करेंगे, आंसर बिकम 0.1 मोलर। मोलैरिटी की यूनिट होती है कैपिटल एम मोलर, और मोलैलिटी की यूनिट होती है स्मॉल एम मोलल, ठीक है। तो यहाँ पर हमने मोलैरिटी कैलकुलेट कर ली, और मोलैलिटी भी बिल्कुल इसी तरीके से कैलकुलेट की जाएगी, ठीक। अब मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 7, द सॉलिबिलिटी ऑफ कैल्शियम ऑक्सीलेट दैट इज CaC2O4 इज 0.0016 ग्राम्स पर डीएम क्यूब एट 25 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर। फाइंड द सॉलिबिलिटी प्रोडक्ट ऑफ कैल्शियम ऑक्सीलेट CaC2O4। अच्छा, यहाँ पर इक्वेशन भी गिवन है, बहुत अच्छी बात है। अब सिंपल, ये क्वेश्चन आपके पास रिलेट कर रहा है चैप्टर नंबर 6, ठीक है, केमिकल इक्विलिब्रियम। वहाँ पर ये केएसपी से रिलेट कर रहा है न्यूमेरिकल। अब ज़रा देखते हैं इसमें गिवन है और रिक्वायर्ड किस तरह लिखेंगे। डेटा में गिवन लिख दिया हमने सॉलिबिलिटी, सॉलिबिलिटी क्या है 0.0016 ग्राम पर डी एम क्यूब, और टेम्परेचर गिवन है। टेम्परेचर लिखने का फ़ायदा नहीं है क्योंकि यहाँ पर हमें टेम्परेचर जो सॉलिबिलिटी के लिए गिवन है, लेकिन फॉर्मूले के अंदर हमारे पास कोई टेम्परेचर की यूजेज नहीं है, ठीक। यहाँ पर हमें रिक्वायर्ड क्या है, रिक्वायर्ड है केएसपी। केएसपी को हम क्या कहते हैं, सॉलिबिलिटी प्रोडक्ट। ये बात मैं पढ़ा चुका हूँ आप लोगों को, और ये बात आप लोगों ने पढ़ भी ली होगी, और भी स्टूडेंट्स हैं। अगर आप लोगों को क्वेश्चन में केएसपी गिवन हो या केएसपी मालूम करनी हो, केएसपी का वर्ड इस्तेमाल कर लिया जाए किसी भी सॉल्ट के लिए, किसी भी सब्सटेंस के लिए, सबसे पहले बनाएंगे उसकी केएसपी एक्सप्रेशन। किस तरीके से, उसके सॉल्ट को ब्रेक कर देंगे अपने आयंस में। यहाँ पर हमारे पास पहले से इक्वेशन मौजूद है, तो हमने इक्वेशन में यहाँ लिख दी। नहीं भी होती तो हम पॉजिटिव नेगेटिव आयन में ब्रेक कर देते। हमें मालूम है कैल्शियम क्या होता है, डाई पॉजिटिव या आपके पास डाई वैलेंट के टाइम, तो ये +2 है, तो ऑक्सीलेट क्या होगा, ये किधर -2, दोनों को मिला के क्या होंगे, न्यूट्रल। अगर हम यहाँ देखें तो कैल्शियम ऑक्सीलेट के 1 मोल है, कैल्शियम के भी 1 मोल और ऑक्सीलेट के भी 1 मोल। इसका मतलब ये, अगर इक्विलिब्रियम पे इक्वेशन देखें, -x + x + x, कुछ इस तरह बन जाएगी इक्वेशन। अब हमें केएसपी एक्सप्रेशन लिखनी है। केएसपी की डेफिनेशन हम लोग पढ़ चुके हैं अपने थियोरेटिकल टॉपिक के अंदर। केएसपी इज द प्रोडक्ट ऑफ आयनिक कंसंट्रेशन ऑफ आयंस प्रेजेंट इन अ स्पेरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट सॉल्यूशन। किसी भी सॉल्ट सॉल्यूशन में जो आयंस मौजूद होंगे वो क्या होंगे, पॉजिटिव नेगेटिव, अगर उनकी आयनिक कंसंट्रेशन को मल्टीप्लाई करवा दें। देखिए यहाँ पे क्या मौजूद है, कैल्शियम और ऑक्सीलेट, एक कैल्शियम आयन और एक ऑक्सीलेट आयन, इन दोनों की कंसंट्रेशन को मल्टीप्लाई करवा दें तो क्या आ जाएगा हमारे पास, सॉलिबिलिटी का प्रोडक्ट। ये भी एक्स है, ये भी एक्स है, तो एक्स इंटू एक्स इट मीन्स डेट के एक्स स्क्वायर, के एस पी इक्वल्स टू एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पर पहले हमें एक्स निकालना है, अगर एक्स मालूम कर लिया तो हम केस भी मालूम कर लेंगे। एक्स इज एक्टिव मास या फिर कंसंट्रेशन, एक्स को हम इस चैप्टर के अंदर एक्टिव मास कहते हैं, या सिंपल क्या होता है, जो यूनिट ऑफ कंसंट्रेशन है वही एक्टिव मास है। अब एक्टिव मास यहाँ पर हमें निकालनी है, अगर हमने एक्टिव मास निकाल दी तो हम ईजिली केस भी कैलकुलेट कर लेंगे। एक फॉर्मूला और पढ़ा हम लोगों ने, एक्टिव मास मिल बी इक्वल्स टू सॉलिबिलिटी डिवाइडेड बाय मॉलिकुलर मास। तो सॉलिबिलिटी तो हमें गिवन है, कितनी है 0.0016। मॉलिकुलर मास निकालने के लिए कैल्शियम का मास 40, कार्बन 12, ऑक्सीजन 16, ये तीनों गिवन है। तो जस्ट पहले मालूम करेंगे मॉलिकुलर मास ऑफ कैल्शियम ऑक्सीलेट। द मॉलिकुलर मास ऑफ कैल्शियम ऑक्सीलेट विल बी 128 AMU। तो सिंपल यहाँ पर सॉलिबिलिटी 0.0016 ऊपर रखेंगे, 128 AMU मास हमने मॉलिकुलर मास नीचे रख दिया, तो ये आ गई एक्टिव मास ऑफ कैल्शियम ऑक्सीलेट, कितना है तकरीबन 1.25 एक्सपोनेंट -5 मोल पर डीएम क्यूब। ये असल में हमने एक्स मालूम कर लिया, अब ये एक्स की वैल्यू या एक्टिव मास पुट कर देंगे क्वेश्चन नंबर 1 में। इसका मतलब इसका स्क्वायर ले लेंगे। अब इसका स्क्वायर जो भी है ये आपके पास क्या होगा, आंसर क्वेश्चन नंबर 1 इम्प्लाइज इसका स्क्वायर लिया हमने। अच्छा, यूनिट कैसे आई, ठीक है, अब इसका स्क्वायर लेने के बाद वैल्यू को आ गई 2 एक्सपोनेंट -10। असल में एक एक्स क्या था, एक्टिव मास मोल पर डी एम क्यूब, दूसरा भी मोल पर डी एम क्यूब। जब मोल पर डी एम क्यूब मल्टीप्लाई होंगे तो आंसर क्या होगा, मोल स्क्वायर पर डी एम सिक्स। तो सिंपल यहाँ पर पहले हमने के एस पी एक्सप्रेशन बनाई, के एक्स पी एक्सप्रेशन बनाने के बाद हमने
एक्स की वैल्यू नहीं मालूम की और एक्स की वैल्यू का स्क्वायर ले लिया, क्या निकल के आ गई, के एस पी, दैट इज सॉलिबिलिटी प्रोडक्ट ऑफ कैल्शियम ऑक्सीलेट। ठीक, तो क्वेश्चन नंबर 7 कंप्लीट कर लिया। नाउ वी विल मूव टूवर्ड्स क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 इज कैलकुलेट हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन ऑफ अ सॉल्यूशन हुज पीएच इज 5.6। ये चैप्टर नंबर 7 सॉल्यूशन इलेक्ट्रोलाइट से बिलोंग कर रहा है, ये न्यूमेरिकल। इसमें कभी ऐसा हो सकता है कि हमें एच पॉजिटिव आयन गिवन हो या फिर ओ एच नेगेटिव आयन गिवन हो, कभी पी एच निकालें या पी ओ एच निकालें, या कभी ऐसा हो सकता है कि पी एच गिवन है एच पॉजिटिव आयन निकालना है, पी ओ एच गिवन है तो ओ एच नेगेटिव आयन निकालना है, कुछ भी हो सकता है। न्यूमेरिकल के मेथड सेम होते हैं, ठीक है भाई, यानी थोड़ी वेरिएशन करेंगे, वो सॉल्व करने का तरीका एक ही होता है। अब यहाँ पर ज़रा देखते हैं कि हमें मालूम क्या करना है भाई। सिंपल डेटा के अंदर गिवन कितना है, पी एच 5.6, रिक्वायर्ड क्या है हमें, एच पॉजिटिव आयन कंसंट्रेशन, यानी कंसंट्रेशन ऑफ एच पॉजिटिव आयन। हम जानते हैं कि पी एच इज़ द नेगेटिव लॉगरिथम ऑफ हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन, हमें यहाँ पर एच पॉजिटिव को अलग करना है, ये माइनस वहाँ पर मल्टीप्लाई होगा इससे, पी एच से जाके माइनस पी एच होगा, और लॉग उधर आके क्या होगा, एंटी लॉग। ठीक है, तो ये लॉग उधर आके क्या होगा, एंटी लॉग। पीएच कितना, 5.6। अब सिंपल एंटी लॉग निकालने का तरीका क्या है, तो आपके पास साइंटिफिक कैलकुलेटर होगा, शिफ्ट प्लस लॉग, तो वहाँ पर 10 आ जाएगा, वहाँ ब्रैकेट में लिखिए -5.6 और ब्रैकेट क्लोज कर दें और आप इक्वल दबा दें, आंसर आ जाएगा एच पॉजिटिव आयन कंसंट्रेशन कितनी है, 2.5 एक्सपोनेंट -6 मोल पर डीएम क्यूब। तो आसान से न्यूमेरिकल। इसी तरह अगर हमें पी ओ एच गिवन होता तो हम यहाँ पर ओ एच मालूम कर लेते, ठीक है। अब इस न्यूमेरिकल को आगे भी मालूम कर सकते हैं कि एच पॉजिटिव गिवन है तो एच पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव का प्रोडक्ट बराबर किसके होता है, 1 एक्सपोनेंट -14 के। तो न्यूमेरिकल पे बेस कर रहा होता है कि हमें क्या मालूम करना है, हम किस तरीके से चलेंगे। नाउ मूव टूवर्ड्स क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9, देखिए देखने में बहुत बड़ा क्वेश्चन है ये, लेकिन घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, आप लोगों ने घबराना बिल्कुल भी नहीं है, जिस तरह हमारे प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं। तो सिंपल, आप लोगों ने आसानी के साथ सबसे पहले डेटा और गिवन रिक्वायर्ड कॉपी करना है, न्यूमेरिकल खुद ब खुद आसान हो जाएगा, ठीक है। जो भी बड़ी चीज़ होती है हमेशा उसको देख के घबराना नहीं चाहिए, आप वन बाय वन चलें, न्यूमेरिकल ईजी है। द रेट कॉन्स्टेंट फॉर द डिकम्पोजिशन ऑफ नाइट्रोजन डाइऑक्साइड दैट इज NO2, डिकम्पोज हो रहा है, एनओ बना रहा है, ओ टू बना रहा है, के कितना है, 1.8 एक्सपोनेंट -3 DmQ पर मोल सेकेंड या मोल इनवर्स सेकेंड इनवर्स। राइट डाउन द रेट एक्सप्रेशन, हमें रेट एक्सप्रेशन लिखनी है। फिर हमें बताया गया कि वन, फाइंड द इनिशियल रेट dx/dt मालूम करना है, जबकि कंसंट्रेशन कितनी है NO2 की, 0.75, ठीक है, मालूम कर लेंगे इजीली। सेकंड, फाइंड द रेट कांस्टेंट, के मालूम करना है, कब, जब कंसंट्रेशन जो इनिशियल गिवन है उसका डबल हो जाए, कोई मतलब ही नहीं न्यूमेरिकल में। अब देखें सिंपल क्या है, डेटा गिवन, गिवन के अंदर सबसे पहले के गिवन है, के कितना है, 1.3 एक्सपोनेंट -3 DmQ पर मोल सेकेंड। सेकेंड हमें यहाँ पर रेट एक्सप्रेशन चाहिए। अब dx/dt कब चाहिए, जब हमारे पास NO2 कितना हो, 0.75 मोलर, और k कब चाहिए हमें, k इज रेट कांस्टेंट, जब NO2 जितना भी हो वो उसका डबल हो, मतलब 0.75 का डबल 2 टाइम्स। अब हम चलते हैं इसके सॉल्यूशन की तरफ, सबसे पहले इक्वेशन लिखेंगे, इक्वेशन हमें गिवन है पहले से, तो अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ मास एक्शन या लॉ ऑफ इक्विलिब्रियम, रेट ऑफ रिएक्शन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द एक्टिव मास ऑफ रिएक्टेंट। तो एक्टिव मास क्या है यहाँ पर, NO2 रिएक्टेंट, तो इसके ऊपर स्क्वायर क्यों आ गया, क्योंकि कोफिशेंट हमें 2 गिवन था, यहाँ पर 2 लिखा हुआ था, नहीं भी हो तो हम बैलेंस कर लेंगे इसको, 2 आ गया dx/dt। अच्छा, इक्वल टू लगाएंगे यहाँ पर, k लगाएंगे तो ये एक्सप्रेशन बन जाएगी। तो सिंपल अगर हम बात करें इसकी पार्ट 2 की, तो dx/dt कैसे निकालेंगे, dx/dt का फॉर्मूला है dx/dt इक्वल्स टू k एक्टिव मास ऑफ NO2 स्क्वायर। हमें dx/dt मालूम करने के लिए k गिवन है, k कितना है हमारे पास, k है 1.3 एक्सपोनेंट -3 और NO2 कितना है, 0.75 स्क्वायर। जस्ट इसको मल्टीप्लाई करेंगे, स्क्वायर लेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, द रेट ऑफ इनिशियल रेट ऑफ NO2 विल बी 1.0125 एक्सपोनेंट -3 मोल स्क्वायर पर dm6 सेकेंड। तो ये बहुत ही आसानी से हम लोगों ने न्यूमेरिकल हमने सेकंड पार्ट कर लिया। थर्ड पार्ट पर चलते हैं, थर्ड पार्ट के मालूम करना है, के मालूम करने के लिए वही dx/dt वाली इक्वेशन इस्तेमाल करेंगे, लेकिन उससे पहले एक चीज़ पता होनी चाहिए कि रेट ऑफ रिएक्शन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द एक्टिव मास ऑफ रिएक्टेंट। एक्टिव मास बढ़ेगी तो रेट भी इंक्रीज होगा, अगर एक्टिव मास को 2 टाइम करेंगे तो रेट भी क्या होगा, 2 टाइम। तो सिंपल एक्सप्रेशन में हमने NO2 को कर दिया 2 टाइम्स, तो रेट भी कितना होगा, 2 टाइम्स।
अब वैल्यू पुट डाउन कर दें, डी एक्स बाई डी टी कितना निकाला है यहाँ पर, भले डी एक्स बाई डी टी हमें, हमने यहाँ पर कितना है 1.0125 हमने लास्ट टाइम निकाला है, ये हमने पुट कर दिया टू एज इट इज है। के मालूम करना है एनआरओ कितना है 0.75 स्क्वायर इंटू टू। अब सिंपल टू से टू कैंसिल हो गया और ये 0.75 का स्क्वायर जाके डिवाइड हो जाएगा 1.125। जब के की वैल्यू निकालेंगे, क्योंकि यहाँ पर टेम्परेचर की कोई वेरिएशन नहीं है, इसका मतलब के क्या होगा कांस्टेंट। कांस्टेंट का मतलब जो के ऊपर था वही के नीचे आ जाएगा यकीनन। जो हमें क्वेश्चन में गिवन था के 1.8 एक्सपोनेंट -3 वही किस में आ गया हमारे फाइनल रिजल्ट में। वजह क्या है, के जो होता है वो एक्टिव मास को बढ़ा दें या कम कर दें कोई इफेक्ट नहीं होता जब तक हम टेम्परेचर को वेरी नहीं करते, ठीक है। ये करेक्टरिस्टिक्स हैं के की जो हम लोगों ने थ्योरी में पढ़ के आ चुके हैं। नाउ वी आर गोइंग टू मूव टूवर्ड्स क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 जरा टिपिकल सा क्वेश्चन है, ये असल में मर्जर है चैप्टर नंबर 1 और 2 का बिल्कुल यकीनन। कैलकुलेट द वॉल्यूम ऑफ नाइट्रोजन गैस प्रोड्यूस बाई हीटिंग 800 ग्राम्स ऑफ अमोनिया एट 21 डिग्री सेल्सियस एंड 823 टोर प्रेशर। अमोनिया की डिकम्पोजिशन गिवन है नाइट्रोजन हाइड्रोजन में, एटोमिक मासेस गिवन है नाइट्रोजन हाइड्रोजन के। तो सबसे पहले डेटा कॉपी करें, इसका डेटा गिवन रिक्वायर्ड। देखिए मैं आप लोगों को ये क्यों कहता हूँ कि डेटा कॉपी कर लें, असल में आधा जो मसला होता है ये हम मसले सॉल्व कर रहे हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग कर रहे हैं। तो मसले सॉल्व पहले कैसे होते हैं कि पहले उनको बारे में देखा जाए कि मसले हैं क्या। अगर आपको पता ही नहीं कि मसला है क्या तो सॉल्व किस तरीके से करेंगे, बिना वजह टेंशन में बैठे रहेंगे। तो मसला है क्या, हमारे पास क्या गिवन है, किसके जरिए गिवन, हमेशा जो प्रॉब्लम होती है ना वो गिवन से सॉल्व होती है। तो सबसे पहले गिवन देखें, गिवन क्या मतलब सॉल्व करने के लिए, गिवन है 800 ग्राम्स ऑफ अमोनिया, यकीनन मास गिवन है, टेम्परेचर 21 डिग्री सेल्सियस। जब भी टेम्परेचर सेल्सियस में गिवन होगा हम प्लस 273 करेंगे ताकि उसकी कन्वर्जन किस में हो जाए, केल्विन के अंदर। और प्रेशर गिवन है 823 टोर प्रेशर। अब हमने यहाँ पर इसको एटमोसफेयर में कन्वर्ट क्यों किया, ये आप बाद में भी कर सकते हैं, क्योंकि हमें लग रहा है कि यहाँ पर पी वी इक्वल्स टू एन आर टी जनरल गैस का फॉर्मूला अप्लाई होगा और आर इस्तेमाल होगा। जब भी आर इस्तेमाल होगा तो आर कांस्टेंट होता है, आपको याद होना चाहिए 0.0821, ठीक है। तो हमेशा टोर को एटमॉस्फेयर में कन्वर्ट करने के लिए डिवाइड करवाएंगे 760 से, और जो आंसर आएगा वो किस में आएगा, एटमॉस्फेयर एटीएम। यहाँ पर कितना आया 1.082। नाउ द रिक्वायर्ड इज वॉल्यूम ऑफ नाइट्रोजन गैस। अच्छा, एड एस टी पी एट एन टी पी गिवन नहीं है, एड एस टी पी एट एन टी पी गिवन नहीं, इसका मतलब हम लूसा की इक्वेशन इस्तेमाल नहीं कर सकते। हम क्या इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर, पी वी इक्वल्स टू एन आर टी जनरल गैस इक्वेशन। नाउ सॉल्यूशन, सॉल्यूशन क्या है, अमोनिया की डिकम्पोजिशन प्रोड्यूसर एन टू एच टू। तो यहाँ पर पी वी इक्वल्स टू एन आर टी फॉर्मूला है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम ऐसा करते हैं कि प्रेशर गिवन है, वॉल्यूम मालूम करना है। अच्छा, आर आर की वैल्यू हमें मालूम है, टेम्परेचर टेम्परेचर भी पता है हमें। तो यहाँ पर पहले निकालते हैं मोल अमोनिया के, ठीक है। मोल निकालने के लिए फॉर्मूला पुराना वाला इस्तेमाल होगा, मास डिवाइड बाय एटॉमिक मॉलिकुलर फॉर्मूला, मास मास तो गिवन है। मॉलिकुलर मास के लिए 17 आ गया अमोनिया का मॉलिकुलर मास, तो 800 डिवाइडेड बाय 17 ये आ जाएंगे मोल्स ऑफ अमोनिया। 800 डिवाइड बाय 17 कितने आ गए, 47.058 मोल्स ऑफ अमोनिया। आसान हो गया न्यूमेरिकल, क्यों आसान हो गया पहले देख लेते हैं। असल में हमने मास ऑफ अमोनिया को कन्वर्ट कर लिया मोल्स ऑफ अमोनिया के अंदर। अब यहाँ पर हम अप्लाई करेंगे इक्वेशन अकॉर्डिंग टू बैलेंस केमिकल इक्वेशन, 2 मोल्स ऑफ अमोनिया प्रोड्यूस 1 मोल ऑफ नाइट्रोजन एंड 1 मोल ऑफ हाइड्रोजन। हमें किसके दरमियान रिलेशन डेवलप करना है, हमें अमोनिया और नाइट्रोजन के दरमियान रिलेशन डेवलप करना है। तो यहाँ पर अगर देखें 2 मोल्स ऑफ अमोनिया प्रोड्यूस 1 मोल ऑफ नाइट्रोजन, तो यहाँ पर अप्लाई करेंगे मोल मोल रिलेशनशिप, ठीक है। तो इस न्यूमेरिकल को करने के 2 तरीके हैं, दूसरा इसके बाद बताता हूँ मैं किस तरीके से सॉल्व करेंगे। अकॉर्डिंग टू बैलेंस केमिकल इक्वेशन 2 मोल्स ऑफ अमोनिया प्रोड्यूस 1 मोल ऑफ नाइट्रोजन, इट मीन्स दैट 2 वहाँ पे आगे क्या हो जाएगा डिवाइड, तो यहाँ बचेगा 1 मोल ऑफ अमोनिया प्रोड्यूस 1 मोल ऑफ नाइट्रोजन, और जो मोल्स हमने निकाले हैं 47.058 ये मल्टीप्लाई हो जाएंगे। अब इसका मतलब ये हो गया 47.058 मोल्स ऑफ अमोनिया प्रोड्यूस हाफ मोल्स ऑफ जो अमोनिया के थे 47.058, जस्ट यहाँ पर क्या आ गए मोल, ठीक है। अब यहाँ पर जो मोल निकल के आ गए हमारे पास, अब हम इस मोल को नाउ बाय यूजिंग पी वी इक्वल्स एन आर टी, यहाँ पर हमने
ये मोल्स से 47.058, जब इसको डिवाइड करेंगे इसके मोल्स कितने आ जाएंगे, 23.529। जब पी वी इक्वल्स टू एनआरटी अप्लाई करेंगे तो प्रेशर कितना है, 1.082। वॉल्यूम मालूम करना है, मोल्स 23.529 ये निकल के आए मोल्स, इसको हाफ करने पे ये जो मोल्स थे हमारा 47.058 इसको हाफ किया हमने, ये निकल के आए मोल्स 23.529। आर इज कॉन्स्टेंट 0.0821 और टेम्परेचर विल बी 294 जो हमने कन्वर्ट किया केल्विन में। अब सिंपल 1.082 जाके डिवाइड होगा और यकीनन द वॉल्यूम ऑफ नाइट्रोजन गैस प्रोड्यूस बाय डिकम्पोजिशन ऑफ 800 ग्राम्स ऑफ अमोनिया विल बी 524.88 dm³। तो हमने यहाँ क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया। एक तरीका और भी था, क्या था भाई, हम पहले रिलेशनशिप अप्लाई करते, लेकिन पहले अप्लाई करते मास मास, पहले मास ऑफ अमोनिया से मास ऑफ नाइट्रोजन मालूम करते। जब मास ऑफ नाइट्रोजन पता चल जाता तो मास ऑफ नाइट्रोजन को डिवाइड करवाते मॉलिक्यूलर मास ऑफ नाइट्रोजन से, तो वो मोल्स में कन्वर्ट हो जाते और उन मोल्स को पुट डाउन कर देते हम पी वी इजिक्वल्स टू एन आर टी। तो कोई मसला नहीं, हम मास मास से भी कर सकते हैं, मोल मोल से भी कर सकते हैं, जो मेथड आपको आसान लगे वो अडॉप्ट करें। तो हमने यहाँ पर अपने चैप्टर नंबर 1 to 8 तक जो मिक्स न्यूमेरिकल चल रहे हैं पास पेपर 5 के न्यूमेरिकल्स के, हमने आज 10 न्यूमेरिकल कंप्लीट कर लिए। तो इन 10 न्यूमेरिकल में आप लोगों को कोई भी सवाल है किसी भी किस्म का, तो आप यकीनन ये वीडियो एंड होने के बाद कमेंट कर सकते हैं, टेक्स्ट कर सकते हैं डिफरेंट ज़राएँ, तो इसके ज़रिए आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं और यकीनन आप लोग पढ़ रहे होंगे। तो फिर हम इजाज़त चाहते हैं, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ दोबारा मिलेंगे और बाकी जो न्यूमेरिकल्स हैं उनकी भी सॉल्यूशन भी देख लेंगे। ठीक है, जब तक अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफ़िज़।